हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल SKB गुरुजी पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा SSC CGL Tier 2 के एडमिट कार्ड के बारे में कि किन किन रीजन्स के कैंडिडेट का एडमिट कार्ड रिलीज हुआ है SSC CGL Tier 2 का, और वो अपना एडमिट कार्ड किस तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं, इसके बारे में मैं आज की इस वीडियो में आपको बताऊँगा। तो दोस्तों, फर्स्ट मैं आपको रीजन नेम्स बताऊंगा, सेकंड स्टेट नेम्स, और थर्ड आप किस तरीके से अपना SSC CGL Tier 2 का एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। फर्स्ट है दोस्तों, फर्स्ट रीजन है सेंट्रल रीजन। इसमें स्टेट आते हैं यूपी एंड बिहार, और ये अपना एडमिट कार्ड डिस्क्रिप्शन में जो फर्स्ट लिंक दिया हुआ है इस वीडियो के, उस पर क्लिक करके अपना एडमिट कार्ड सर्च और डाउनलोड कर सकते हैं। सेकंड है MP सब रीजन। इसमें स्टेट आते हैं मध्य प्रदेश एंड छत्तीसगढ़। ये अपना एडमिट कार्ड इस वीडियो के नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स दिया हुआ है उसमें जो सेकंड लिंक है उस पर क्लिक करके अपना एडमिट कार्ड सर्च कर सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। थर्ड है वेस्टर्न रीजन। इसमें स्टेट आते हैं महाराष्ट्र, गुजरात एंड गोवा। इस रीजन के कैंडिडेट्स अपना एडमिट कार्ड थर्ड लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। फोर्थ है साउथर्न रीजन। इसमें स्टेट आते हैं आंध्र प्रदेश, पांडिचेरी एंड तमिलनाडु। इन रीजन्स के कैंडिडेट अपना एडमिट कार्ड इस वीडियो के नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स दिया हुआ है उसमें जो फोर्थ लिंक है उस पर क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। फिफ्थ है नॉर्थर्न वेस्ट सब रीजन। इसमें स्टेट आते हैं जम्मू एंड कश्मीर, हरियाणा, पंजाब और हिमाचल प्रदेश। इन रीजन्स के कैंडिडेट अपना एडमिट कार्ड फिफ्थ लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। सिक्स है ईस्टर्न रीजन। इसमें स्टेट आते हैं वेस्ट बंगाल, उड़ीसा, सिक्किम, अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह। इन रीजन्स के कैंडिडेट अपना एडमिट कार्ड 6 लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। सेवंथ है KKR रीजन। इसमें स्टेट आते हैं कर्नाटक एंड केरला। इस रीजन के कैंडिडेट अपना एडमिट कार्ड इस वीडियो के नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स दिया हुआ है उसमें जो सेवंथ लिंक है उस पर क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपकी कोई डाउट, क्यूरीज, प्रॉब्लम है इस वीडियो से रिलेटेड तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, और जैसे ही और रीजन के एडमिट कार्ड रिलीज होंगे मैं उसके रिगार्डिंग में वीडियो बना दूंगा। तो दोस्तों, मेरे इस चैनल से अगर आप जुड़ना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलता हुआ आपसे अगली वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।